अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आपको पता है कि सर्दियाँ आने वाली हैं और जब ये मौसम चेंज हो रहा होता है तो तब बच्चे क्या बड़े क्या सब ही ये जो खांसी नज़ला ज़ुकाम मतलब फ्लू फीवर इन चीज़ों में जकड़े जाते हैं। तो जी आज आपकी बहन आपके लिए बहुत ही कारआमद एक बहुत ही यूज़फुल सी रेमेडी लेकर आई है जो कि छोटे बच्चों से लेकर बड़े सब यूज़ कर सकते हैं। असल में हम माओ को ना सबसे ज़्यादा टेंशन होती है अपने बच्चों की कि बच्चे मौसम चेंज हो रहा है, वेदर चेंज हो रहा है तो हाय बच्चे हमारी तबीयत ख़राब हो जाती है उनकी। सुबह में और होते हैं, शाम में और होते हैं। शाम में अगर सही सोते हैं तो सुबह उठते हैं तो कहीं उनका गले में खराश आ रही होती है, कहीं उनके कोई इस तरह के इशूज़ हो रहे होते हैं। तो मैं उन बहनों से उन माओ से ये गुजारिश करूँगी कि अगर आप चाहती हैं कि आपका बच्चा आपका बेबी हेल्दी रहे तो एक बार अपनी बहन की ये रेमेडी ज़रूर बनाइएगा। तो चलते हैं जी, बनाते हैं। और उसके लिए आपको नज़र आ रहा है कि मेरे पास क्या क्या चीज़ें पड़ी हैं जो मैं यूज़ करने वाली हूँ। उसके लिए ये पुदीना यूज़ होने वाला है, ये अदरक यूज़ होने वाली है, ये मैं 1/4 टीस्पून, ठीक है ना। ये हल्दी यूज़ होने वाली है, बड़ी इलायची, ये लौंग है और ये दालचीनी है। जो हमारे घरों में ये सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। और ये है जी ब्राउन शक्कर, शुगर नहीं शक्कर, ठीक है। शक्कर यूज़ करूँगी। अगर आप शहद यूज़ करना चाहें तो शहद भी यूज़ कर सकती हैं। इसके अलावा आपके घर में मौजूद होगी ग्रीन टी, तो वो भी यूज़ करेंगे। और आपके घर में एक ऐसा सीक्रेट इंग्रेडिएंट मौजूद है जो मैं आपको जब बना रही होंगी तब बताऊँगी। तो रहिएगा मेरे साथ। इंशाल्लाह आज एक ऐसी रेमेडी बताऊँगी कि आप सब माओ की परेशानियाँ सब ख़त्म हो जाएंगी। इस रेमेडी को बना के ना आप अपने बच्चों को सुबह दोपहर शाम किसी भी वक्त दे सकती हैं। चाहे सुबह दे दें, चाहे रात को सोने से पहले उन्हें पिला दें, चाहे दिन में पिला दें, किसी वक्त भी आप पिला सकती हैं। तो चलें जी बनाते हैं ये रेमेडी और साथ रहिएगा, इंशाल्लाह ज़रूर आपको फ़ायदा। तो जी रेमेडी बनाने के लिए मैंने 1 कप इसमें पानी लिया, सॉस पैन में डाला और मैंने अपना फ्लेम ऑन कर दिया। अब पानी थोड़ा सा गर्म होगा तो हम इसमें स्टेप बाय स्टेप चीज़ें डालेंगे और इनको बनाएंगे। इंशाल्लाह मेरे साथ रहिएगा। तब तक के लिए जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक किया करें, कुछ प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर कर लिया करें और अपने फ्रेंड्स फैमिलीज़ के साथ शेयर भी कर लिया करें। पानी हमारा जी थोड़ा सा गर्म हो गया है तो अब हम चीज़ें डालते हैं। और चीज़ें क्या डालेंगे, सबसे पहले असल में ना मेरे पास है एक हाथ में मतलब मोबाइल है और एक हाथ से बना रही हूँ। तो जी तो सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी ये जो हमने पुदीने के थोड़े से लीफ इनको धो के रखा हुआ था, ठीक है। और कोशिश कीजिएगा कि कोई भी चीज़ ऐसे बनाएं तो जो चीज़ इस तरह की सब्ज़ी होती है, कोई खाने पीने की चीज़ होती है, उन्हें वॉश करके यूज़ किया करें। हमने 1 टुकड़ा इसमें अदरक का डाल दिया, हमने ये दालचीनी के 2 टुकड़े डाल दिए, 1 बड़ी इलायची डाल दी, इसको मैं तोड़ के डाल रही हूँ, ठीक है, ताकि इसका अच्छे से अंदर ना जायका आ सके। और ये इसमें 5 लौंग डाल रही हूँ, ठीक है। अब इन्हें कुछ देर पकने देंगे और फिर अगला प्रोसेस करेंगे। तो जी ये हमारा बन रहा है, ये देखें इसका कलर आप देख रहे हैं कैसे चेंज हो रहा है। जब ये चीज़ें पकेंगी ना तो ये थोड़ा ग्रीन कलर की तरफ आ जाएगा, ठीक है। फिर इसमें बाकी प्रोसेस करेंगे। तो जी ये मेरी उन बहनों के लिए जो मेरी तरह छोटे छोटे बच्चों की माएँ हैं और जिनको अभी तक कुछ आइडियाज़ नहीं है। अगर अम्मियाँ या मतलब वो ना हो तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। और मेरी ऐसी बहनें जो ससुराल से या मायके से दूर रहती हैं, मतलब हस्बैंड के साथ आउट ऑफ कंट्री या यहीं कहाँ भी कहीं भी रह सकती हैं, तो उन माओं के लिए ये जो है ना जो मिनट बाद फ़ोन करती हैं, मम्मी ये क्या कर रहे हैं, मम्मी इसके लिए बच्चे को ये हो गया वो हो गया, उन माओं के लिए ना ये बहुत अच्छी रेमेडी देने वाली हूँ, ठीक है। तो अब वो मेरी बहनें इसको बनाएं और बच्चों को अपनों को पिलाएं और बच्चे हेल्दी हो जाएं। अब जी ये पक रहा है तो इसमें ये थोड़ी सी हल्दी भी डाल, चंद लीफ हम ना इसमें ग्रीन टी के शामिल कर देंगे ताकि इसमें एक तो अच्छा सा जायका आ जाए और बच्चे और सब को पी सकेंगे। देखें तो 3 से 4 मिनट इसी तरह पकाएं ताकि इन सब चीज़ों का जो है ना जायका अच्छे तरीके से इसमें आ जाए, ठीक है। चलें मैं 3-4 मिनट के बाद आपसे मिलती हूँ इसको बना के। जी तो आप देख रही हैं, ये देखें अब ये 3-4 मिनट पकने के बाद इसका कलर देखें, हर चीज़ का कलर इसमें आ गया, बड़ा खूबसूरत सा कलर आ गया है। कैमरा पता नहीं कैप्चर कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा, बट इसका कलर बहुत प्यारा आ गया है। तो अब हम इसमें ना शक्कर डालेंगे
शक्कर अगर नहीं भी अवेलेबल तो कोई मसला नहीं है, आप इसमें वाइट शुगर भी डाल सकती हैं, शहद भी डाल सकती हैं अगर आपके बच्चे पी लेते हैं तो। ये होता है ज़रा बच्चों में ना टेस्ट वगैरह, और गुड़ वैसे ही अच्छा होता है, मतलब जो बच्चे उनके ना बलगम और गले ऐसे सीना जकड़ा पड़ा होता है तो उनका खाना पीना जो है ना वो हज़म नहीं हो पा रहा होता या वो खा पी नहीं रहे होते, ठीक है। तो ये उनको हज़म करवाने में और उनके अंदर ना डाइजेस्ट करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो जी ये बन गया है और मैंने कपों में भी डाल लिया है दोनों बेटियों के लिए। ये देखें मैंने छोटे छोटे कप तैयार किए हैं। अब मैं उन्हें सोने से पहले ये पिलाऊंगी और इंशाल्लाह सुबह तक मेरी बेटियों का जो थोड़ा थोड़ा मसला है ना वो सब सॉल्व हो जाएगा। ये बहुत यमी होता है, टेस्टी बहुत होता है। देखिएगा आप अपने बच्चों को पिलाएं, इंशाल्लाह बहुत अच्छा। ये मैंने फ्लैश लाइट ऑन किया तो आपको देखें कलर, बहुत प्यारा कलर आ रहा है। ये देखें बहुत प्यारा और टेस्टी भी बहुत बना है। टेस्टी इंशाल्लाह बच्चे बड़े शौक़ से पिएंगे। चलें जी आप भी बनाएं और अपने बच्चों को पिलाएं और बच्चों का ये जो खांसी और गला ख़राब बलगम का इशू है ये सब सॉल्व करें और अपनी बहन को ज़रूर दुआ दीजिएगा। इंशाल्लाह आप अपने बच्चों को पिलाएं, आपके बच्चे सेहतमंद रहेंगे तो अपनी ढेर सारी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। मिलते हैं किसी अच्छी नई यूज़फुल सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए रखिएगा अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल और अपनी बहन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।